बोलो जी वो हाँ बोलो हाँ रियाना पा हाँ बोलो बोलो जी हाँ बोलो बे बोलो 25 बोलो 25 26 रुपये 30 रुपये 30 रुपये 31 रुपये 32 रुपये 32 रुपये 33 रुपये 33 रुपये 33 रुपये 34 रुपये 35 रुपये 35 रुपये 36 रुपये 36 रुपये 54 रुपये 54 रुपये यार आप करो जी 53 रुपये हाथ में मेरे सापन दुकान का देखिए छोटा काळ लगे रगले छोड़ बाजू काढो सात किसी बोलो जी हाँ छोटा छोटा अरे आप बोलो जी माने 15 रुपये 16 रुपये 17 रुपये 20 22 25 दೊಡ್ಡ ಕಾಟ ಮಂಚಾಲಿ क्या